it and what should all we be doing while administering the enema. So first of all, you can see in the image a bottle is hanged up over here, hot water bag, and a tube is connected to it, and it is directly attached to the rectum of the patient. So the definition, coming to the definition, it is the administration of a substance in liquid form into the rectum for evacuation of feces or for drug administration. So ये जो हमारा enema है, ये क्यों दिया जाता है? एक liquid form में हम substance को administer करते हैं, कहाँ पे? Into the rectum of the patient. क्यों? ताकि हम जो भी feces material है वो evacuate कर पाए, वो निकाल पाए बाहर, और या फिर drug administer करने के लिए ये use में आया जाता है. Next point, it should be administered at room temperature. Room temperature में इसे administer करना चाहिए. Temperature होना चाहिए 40.5 degrees to 43.3 degrees. Then quantity should not be more than 100 to 250 ml while giving retained enema. अभी हम पढ़ेंगे retained enema और carminative enema के बारे में. So जब हम enema दे रहे हैं retained types का, ठीक है, तो उसमें हम 100 to 250 ml से ऊपर नहीं दे सकते. We should not give 100 to 250 ml. क्यों? उसकी वजह से क्या होगा, जो rectum distend नहीं होगा और patient में peristalsis नहीं होगा, ठीक है. अगर वो cleansing enema है, ठीक है, तो हम 500 टू 1000 ml एडल्ट्स में दे सकते हैं, चिल्ड्रन में 250 से 500 ml दे सकते हैं, एंड इन केस ऑफ इन्फेंट्स वी कैन गिव 250 ml और लेस. सो ये क्वांटिटी के ऊपर हो गया क्वेश्चन. ये दीज आर द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, कितनी क्वांटिटी देनी चाहिए इन अडल्ट, कितना इन चिल्ड्रन एंड कितना इन इन्फेंट, ठीक है. द नेक्स्ट कपिंग, द स्मॉल लुब्रिकेटेड ट्यूब इज इंसर्टेड 3 to 4 inches into the adult's rectum and 1 to 1.5 inches in the infant's rectum and 2 to 3 inches in children. ठीक है, so जो उसके आगे lubricate जो tube होती है, we should lubricate it. क्यों? ताकि easily हम administer कर सके, ठीक है. So lubrication वाली जो tube है, it should be inserted जो adults के rectum में 3 to 4 inches insert करना चाहिए, children के case में 2 to 3 inches, and in case of infants 1 to 1.5 inches होना चाहिए. Then insert the suppositories about 4 cm into the rectum, usually using the index finger. In case you are inserting any suppository, तो वो 4 cm insert करना चाहिए by using our index finger. Then normally hang the solution 30 cm above the rectum. Rectum से 30 cm ऊपर होना चाहिए, ठीक है. In this image you can see, जो rectum है उससे 30 cm ऊपर होना चाहिए और 12 inches, ठीक है, एंड जो हमारा बेड है उससे हमारा 45 cm अबव होना चाहिए, ठीक है. देन एट एवरी 12 inches ऑफ हाइट 0.1 lb ऑफ प्रेशर फ्लो ऑफ द सोल्यूशन इंक्रीज. हर 12 inch पे जितनी 12 inch हाइट इंक्रीज करेंगे 0.5 lb हमारा प्रेशर इंक्रीज हो जाता है. देन नाउ कमिंग टू द टाइप्स ऑफ एनिमा, सबसे पहला हमारा कार्मिनेटिव एनिमा है. इसमें क्या होता है, इट इज़ द टाइप विच रिलीजेस टेंशन और स्वेलिंग इन द कोलन और रेक्टम, ठीक है. अगर हमारा कोलन में या रेक्टम में स्वेलिंग है या डिस्टेंशन है, उसको रिलीज करेगा कार्मिनेटिव एनिमा, ठीक है. किसी भी पर्सन में अगर गैसियस डिस्टेंशन है, ठीक है, तो वो रिलीफ करने में हेल्प करेगा दिस कार्मिनेटिव एनिमा. इसमें एंटी स्पाजमोटिक होता है और ये हमारा प्रेशर या गैस को रिलीफ करने में हेल्प करता है, जो कि हमारा पेरिस्टाइलिसिस की वजह से, पेरिस्टाइलिसिस कॉज करवाएगा, उसकी वजह से हमारा ये गैस को रिलीज हो जाएगा, ठीक है, और फ्लैटस वगैरह को भी एक्सपेल आउट करने में हेल्प करता है. Then coming to the retention enema, it is used to administer medication and put oil into the patient's rectum. ठीक है, retention enema हम दे रहे हैं जब हमें retain करना है inside, ठीक है, और retain क्या करेंगे, या तो medication होगा या कोई भी form of उसका oil या कोई other medication types, ठीक है. For giving cleansing enema, ठीक है, cleansing enema, sorry, इस पर spelling mistake हो गया. Cleansing enema देने के लिए हमें 22 French और adults में 14 to 18 French for school children and 12 French for an infant, ठीक है. तो cleansing enema जब दे रहे हैं तो इतना size का catheter we are going to use, 22 French for adult, 14 to 18 French for our school children and 12 French for an infant, ठीक है. और French scale में जो होता है हमारा French, French क्या indicate करता है, it indicates the diameter of the catheters. देन स्टिमुलेंट एनिमा भी एक चीज़ होती है. स्टिमुलेंट एनिमा में क्या होता है, इट मीन्स द एनिमा
जो होता है उसमें कोई एक ऐसा टेम्प्ररी एजेंट होता है जो कि इंक्रीज कर देता है फंक्शनल एक्टिविटी ऑफ द वाइटल ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी एंड इट इज मेनली यूज इन केस ऑफ द पॉइजनिंग। ठीक है, सो पॉइजनिंग में हमारी ये यूज की जाती है स्टिमुलेंट एनिमा। सो वी हैव सो फार रेड अबाउट कार्बिनेटिव एनिमा जो कि फ्लैटस या गैस निकालने में हेल्प करता है, रिटेंशन एनिमा जो कि हमारा मेडिकेशन या ऑयल एडमिनिस्टर करने में हेल्प करता है, एंड स्टिमुलेंट एनिमा जो कि हमारा फंक्शनल एक्टिविटी इंक्रीज करता है किसी भी वाइटल ऑर्गन की, एंड इट इज यूज्ड इन केस ऑफ पॉइजनिंग। ठीक है, एंड वी हैव रेड अबाउट द दिस कहाँ पे हमें पुट करना चाहिए दिस हॉट वाटर बैग। सो इन रेक्टम से 12 इंचेस 30 सेंटीमीटर अबव द रेक्टम एंड 45 सेंटीमीटर्स अबव द बेड। ठीक है, देन जो लुब्रिकेटेड ट्यूब होती है इट शुड बी इंसर्टेड 3-4 इंचेस इनटू द एडल्ट्स रेक्टम, 1-1.5 इंचेस इन्फेंट्स में एंड 2-3 इंचेस इन द चिल्ड्रन। ठीक है, देन हमें 100 से 250 ml से ज़्यादा फ्लूड नहीं दे सकते हैं इन केस ऑफ रिटेंड एनिमा, एंड इफ़ इन केस क्लेंजिंग एनिमा है तो 500-1000 ml एडल्ट में दे सकते हैं, 250 टू 500 ml हम चिल्ड्रन में दे सकते हैं, एंड इन्फेंट में 250 ml और लेस देना चाहिए। सो दीज वर द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स विच आर रिलेटेड टू एनिमा, एंड इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। सो जस्ट इन दीज 6-7 मिनट्स यू कैन गेट टू नो अ लॉट अबाउट दिस एनिमा। प्लीज do like and subscribe my video and do join my telegram channel also. Thank you so much.